पैसा चाहिए। दिनेश का कंपाउंड इतना अच्छा है, यहाँ पे जॉगिंग भी कर सकते हैं। ये चंदर है, ये अपना बहुत ही पुराना मित्र है। ही इज अ रेनाउंड फोटोग्राफर और पुणे में ही रहता है। तो शाम को दिनेश के घर पे एक मुलाकात हो गई और चाय पे चर्चा हो गई। सुबह जो हमारा रोड ट्रिप शुरू हो रहा है उसकी प्लानिंग करने के बाद में वी वेंट ऑफ टू स्लीप। गुड मॉर्निंग गाइस, सो वी आर स्टार्टिंग आवर ट्रिप फ्रॉम पुणे टू हम्पी एंड देयर इज अ स्लाइट प्लान चेंज टुडे इन द मॉर्निंग। सो बिफोर लीविंग अपना प्लान ऐसे था कि वी वुड लीव फ्रॉम पुणे एंड वी वुड हेड स्ट्रेट टू पंडरपुर एंड देन टू बीजापुर फर्दर डाउन टू हुबली। सो दैट वुड हैव बीन अराउंड 550 किलोमीटर्स एंड इट वुड हैव टेकन अस अप्रॉक्सीमेटली 12 टू 13 आवर्स। बट नाउ ड्यू टू द कोविड सिचुएशन एंड वी हैव टू एंटर कर्नाटका स्टेट सूनेस्ट एज पॉसिबल बिकॉज ऑफ आर RT-PCR रिपोर्ट विच विल बी वैलिड फॉर अनदर मे बी 24 आवर्स। तो टू बी ऑन द सेफर साइड वी आर टेकिंग अ डिफरेंट रूट एंड वी विल बी लीविंग फ्रॉम पुणे एंड वी आर हेडिंग ऑफ टू कोल्हापुर then to Belgaum and further down to Hubli. So this is a National Highway 48 and it should be approximately 8 hours as per the Google Maps. The total run would be 430 kilometers. So shuru karte hain apna trip, to dekhte hain hum log kahan tak pahunchte hain, if we can reach right up till Hubli. So catch you on the road, on the highway. ओके गाइस, ये हम हैं, ये हमारी कार है और ये हमारे रोड ट्रिप की तैयारी चल रही है। सो इट्स 21,735 किलोमीटर्स एज ऑफ द मीटर। इट्स शार्प 7, वी लेफ्ट फ्रॉम दिनेश्स हाउस इन पुणे साल्सबरी पार्क एंड वी आर ऑन अ रोड ट्रिप, वी आर हेडिंग टू हम्पी। Yes. So it's a sharp 7 and we are probably on the right time. We are supposed to leave at 6 but 7 is a good time and we will halt immediately after leaving Pune and we'll have some tea and then we'll push off. We have just hit the Satara road. Do you want to call Chalak? He'll be home. Yeah, he'll be home. I'll call him. See, this is the Pune's BRT system. This is a bus rapid transit system. This is a dedicated track for the buses. And this is the bus stop. Bharti Vidyapeeth. This is Bharti Vidyapeeth. Where is it? The right? Hold on. It went behind us. Pune is one of the very few cities where there is a BRT system. This is Khatraj Deri. Bus Rapid Transit and System. And this is the Khatraj Zoo. The right side में चंदर इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट है। You see this dedicated track, buses are moving in this.
Kothraj tunnel. So we are at this Kher Shivpuri. Kher, what is Shivapur. It? Shivapur Toll Plaza. And we are going to inaugurate the FASTag of Dinesh's car. This is the first time. Okay, by the way, last night, 1500 rupees ka top up kiya tha Dinesh ne. So Dinesh, congratulations for the new FASTag. Thank you. You're a very good boy, you know. I am. You're spending it from your card, your credit card. Don't worry, everything evens out always. So you see, we are on the FASTag lane, and this is the condition of. FASTag. Dinesh, here inauguration ho raha hai, itna slow chal raha hai. I am absolutely disappointed with my first FASTag experience. They are clearing the traffic very slowly. क्या करें कुछ teething problem होगी but Gadkari ji कुछ करिए ना please. This is your favorite. This is his project, na? FASTag. Gadkari ji ka. Nitin Gadkari ji. So this is a good, I think, 5 minutes we have been in this FASTag lane. Hana? Ho jayega, ho jayega. Theek ho jayega. Time ke saath mein sab theek ho jayega. Probably the people will have to understand, na? Ki ye India hai. India mein aisa hi chalega. This has been a very exasperating experience. Thoda simple English mein bolna hai, thoda my audience. I am very, very disappointed with my experience here, and I don't think I'll recommend FASTag ever. Well, if you don't get a FASTag, you'll land up paying it two and a half times, three times. That is the only reason why I have a FASTag. पैसा चाहिए सर. इट सेज रिटर्न जर्नी इन FASTag इज 45 rupees एंड सिंगल इन FASTag 95. कुछ समझ नहीं आया. रिटर्न एक ही दिन का होता है क्या? रिटर्न एक ही दिन का होता है. अच्छा है ना? हाँ. हाँ, होएगा, 24 आवर्स में वो बताएगा तो नहीं. सिंगल ही देना. सिंगल आज हुआ है 95. हाँ. इतना आएगा ना 24 आवर्स में 25 रुपए. अच्छा अच्छा निकल गए. सो यू हैव डन इट दिनेश, यू हैव डन इट, द फर्स्ट FASTag एंट्री. आई एम सो एक्साइटेड. ये मेकिंग FASTag. ओके, हम लोग रुके हैं अभी चाय पीने के लिए. दिस इज सातारा घाट चढ़ने के पहले. दिस इज अ स्मॉल प्लेस कॉल्ड खंडाला. सो दिस इज़ नॉट द सेम खंडाला जो कि लोनावाला खंडाला वाला, बट दिस इज स्मॉल विलेज. इसका नाम ही है खंडाला. वी आर एक्चुअली मूविंग हेडिंग थ्रू बैंगलोर रोड. वी हैव टू गो दिस वे और यहाँ से पूरा घाट सेक्शन है. वी हैव टू क्लाइम दिस होल रूट. इफ यू कैन सी द रोड. Then we will be
down and then we head towards Satara. अभी हम लोग चाय पियेंगे, यहाँ पे एक छोटा सा ढाबा मिला है, तो लोकल ढाबा, लेकिन चाय एंड पोहा. We'll have some पोहा or something. पूछते हैं पहले क्या है. सो बिफोर हैविंग टी, द पीछे वाला टर्निंग पे दिस फ्लाइंग स्क्वाड कॉक कॉड वॉज देयर, सो दे आस्क फॉर द डॉक्यूमेंट्स एंड ऑल, दे रेगुलर रूटीन चेक ऑल द डॉक्यूमेंट्स, दे आस्क दिनेश यूट्यूबर है क्या, तो ये सर या यूट्यूबर हैं. So this is an advantage, being a YouTuber is an advantage. So this is a proper poha. You have it. So अभी जो हम लोगों ने चाय और नाश्ता किया, पोहा, चाय बहुत मजेदार थी, पोहा भी बहुत मजेदार था, पर इट सो स्पाइसी, इतना तेज है ना महाराष्ट्र एंड कर्नाटका में लोग इतना तेज खाते हैं, और देन वॉज इट. सो वी आर स्टार्टिंग नाउ, वॉज अ टाइम नाउ इट्स 8:47. चाय के लिए अभी हम लोग कोशिश करेंगे जितना मैक्सिमम से मैक्सिमम रन हम लोग लेंगे उस खाने के लिए. सो वॉट इज दिस क्लाइम कॉल्ड? सो बेसिकली ये रोड अभी यहाँ से पूरा घाट सेक्शन आएगा, तो यू कैन सी एंड ऑन द अदर साइड ऑफ द नहीं नहीं तो उस साइड जाने के बाद में फिर नीचे डिसेंड आएगा एंड फ्रॉम देयर इट विल बी दैट रोड.